Hello everyone, once again welcome into unit number 4, Chemical Bonding and Molecular Structure. At presently we are on topic number 4.5, Valence Bond Theory. Just in a few minutes we recap our last session, as we know that the Lewis approach helps in writing the structure of molecules, but it fails to explain the formation of chemical bond. So it also does not give any reason for the difference in bond dissociation enthalpies and bond length in molecule. For example, hydrogen having a single bond, so the bond enthalpy is 435.8 kilojoule per mole and bond length is 74 picometer, while in F2 also having a single bond, but the bond enthalpy is 155 kilojoule per mole and bond length is 144 picometer. We know that in both the cases a single covalent bond is formed by sharing of an electron pair between the respective atoms. It also gives no idea about the shapes of polyatomic molecules like molecules like ammonia, methane, PCl3, PCl5, SF6, various polyatomic molecules. Similarly, the VSEPR theory gives the geometry of the simple molecules, but theoretically it does not explain and also has a limited applications. So to overcome these limitations, the two important theories based on quantum mechanical principles are introduced. So these are the valence bond theory and number two is molecular orbital theory. But there are some limitations in valence bond theory, but we are focused on valence bond theory because it firstly is introduced by Hitler in London in 1927 and developed further by Pauling and Slater, right? A discussion of the valence bond theory is based on the knowledge of atomic orbitals, electronic configurations of elements and the overlap criteria of the atomic orbitals, and then the hybridizations of atomic orbitals and the principle of variation and superpositions. So a rigorous treatment of the valence bond theory in terms of this aspect is beyond to the scope of this book. Therefore, the sake of convenience, valence bond theory has been discussed in terms of qualitative and non-mathematical treatment only. Right? For example, we consider two different hydrogen atoms A and B approaching each other, having a nucleus Na and Nb, and electrons present in them are represented by Ea and Eb. Right? But when the two atoms are at a large distance from each other, there is no interactions between them. So as these two atoms approach each other, so there are two types of forces, like attractive forces and repulsive forces begin to operate. Attractive forces between nucleus and its own electron, and nucleus of one atom with its opposite electrons. Same way, nucleus of and the repulsion between two electrons of different atoms and nuclei of two atoms, right? So in last lecture we considered about the orbital overlap concept. So today we start the types of overlapping and nature of the covalent bond. So there are various type of overlapping is possible. So in this point the following bonds are observed based on the type of overlapping. Jo overlapping hai na wo kis tarah se ho raha hai, jaise main yahan se dono atoms hai main yahan se le aata hu, theek hai, to uska jo maine overlapping bataya hua hai, to ye jo kya hai ye dekhiye aap, main uska overlapping aapko dikha raha hu, dekhiye. ठीक है, तो ये जो ओवरलैपिंग आप देख रहे हैं वो हेड ऑन ओवरलैपिंग है, जिसको मैं इस तरह से भी दिखा सकता हूं कि ये हेड ऑन कवर है, लेकिन ये जो मेरा जो थंब है वो भी एक ऑर्बिटल है लेकिन वो अभी एक्सिस ऊपर नहीं है. सेम वे यहां पे भी दूसरा है वो अभी अपने एक्सिस ऊपर नहीं है. जैसे ये जो दोनों है वो भी यहां पे ओवरलैपिंग कर सकते हैं ना, यहां तो एक्सिस ऊपर तो ओवरलैपिंग हुआ ही है, यहां पे भी ओवरलैपिंग हो सकता है. सो यानी दो टाइप का ओवरलैपिंग्स यहां पे हम दिखाना चाहते हैं, समझाना चाहते हैं. The following bonds are observed based on the types of overlapping. So covalent bonds are classified into two main types, sigma bonds and pi bonds. So first we move to the sigma bond.
इट इज फॉर्म्ड बाय हेड ऑन ओवरलैप ऑफ ऑर्बिटल्स, यानी दोनों का अच्छी तरह से ओवरलैपिंग, उसको हेड ऑन हम बोल रहे हैं क्योंकि ये हेड ऑन एक्सिस ऊपर होता है. सो हेड ऑन ओवरलैपिंग ऑफ ऑर्बिटल्स इन अ सिग्मा कोवेलेंट बॉन्ड, उसको हम सिग्मा बॉन्ड भी बोल सकते हैं. द रीजन ऑफ ओवरलैप ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल्स लाइज अलोंग द लाइन ज्वाइनिंग द टू न्यूक्लियस कमिंग टूगेदर एंड हेंस द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इज कॉन्सेंट्रेटेड इन दिस रीजन. तो वो जो है ना अच्छी तरह से उसका जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो दोनों न्यूक्लियस के बीच में बहुत ज्यादा उसकी कॉन्सेंट्रेट हो जाएगी. ये जो सिग्मा बॉन्ड्स की हम बात कर रहे हैं वो हेड ऑन को ओवरलैपिंग की वजह से हो रहा है, और हेड ऑन ओवरलैपिंग की वजह से होने की वजह से उसकी जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है वो बहुत ज्यादा है. अभी उसमें भी हम कहीं तरह से, जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूं, अभी तो मेरे पास थोड़ी लिमिटेशंस ये है कि मैं एस और पी ब्लॉक की बात ही मैं कर रहा हूं. तो देर इज अ एसएस ओवरलैप भी हो सकता है जैसे हाइड्रोजन मॉलिक्यूल में होता है, जैसे एस और पी ओवरलैप होता है जैसे एचएक्स मॉलिक्यूल में होता है, और पी और पी ऑर्बिटल्स का ओवरलैप होता है जैसे एक्स टू मॉलिक्यूल्स में होता है. मैं आपको स्टेप बाय स्टेप ये सभी ओवरलैपिंग है वो मैं आपके साथ यहाँ पे समझाना चाहता हूं किस तरह से हो रहा है. मैंने आपको पहले भी बोला था, अभी मैं जो यहाँ पे आपको जिस बुक से मैं पढ़ा रहा हूं वो इंटरनेशनल लेवल की बुक है और उसके ऑथर है जे डी ली. जे डी ली है ना वो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के, यहां से जैसे हम बोल रहे हैं हमारी जो केमिस्ट्री की दुनिया में वो किंग है, उसका जो कॉन्सेप्ट है वो आपकी तरह से समझ में आ जाए तो इसलिए मैं इस बुक का प्रयोग कर रहा हूं. फिर भी आपको कोई दिक्कत हो तो मुझे बताइए, क्योंकि उसने जो जिस तरह से यहाँ पे वो एनलाइनमेंट किया हुआ है कि भाई किस तरह से हम यहाँ पे पढ़ा सकते हैं, किस फिगर से हम पढ़ा सकते हैं, क्योंकि अभी मैं क्या है कि आपको वर्चुअली पढ़ा रहा हूँ. मेरे पास कोई जैसे मैं बोर्ड वर्क में मैं आपके साथ लाइव में जो ये चैप्टर पढ़ा सकता हूँ, फिर भी हम कुछ ऐसी कोशिश कर रहे हैं कि ताकि आपको यहाँ पे भी इस तरह से भी समझ में आ सके. तो ये जो जेडीली की बुक है वो पूरे पिक्चर्स के साथ यहाँ पे दिखाई गई है, इसलिए कंपेयर टू एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक में इसमें से फिर भी आप बाद में ये जैसे हमारे लेक्चर्स कंप्लीट हो जाए आप एक बार अच्छी तरह से देख ले, बाद में आप एनसीईआरटी की बुक देखेंगे ना तो आप ही कंपेयर कर पाएंगे क्योंकि एनसीईआरटी से ज्यादा तो हमने अपने लेक्चर्स में है ना वो बहुत अच्छी तरह से और आपको सॉफ्टली समझ में आ जाए इस तरह से हमें आपके साथ बात की थी. तो मैं अभी आपको यहाँ पे एसएस ऑर्बिटल की बात है. सो हियर द एसपी ओवरलैपिंग, मैंने अभी बोला था यानी एक एटम का एस ऑर्बिटल है और दूसरे एटम का पी ऑर्बिटल ओवरलैप हो रहा है जैसे इन एचएक्स मॉलिक्यूल में हो रहा है. जैसे हम बोल रहे हैं ना एचएफ एचसीएल एचबीआर एच है, तो एच का क्या होता है 1s और पी का लास्ट ऑर्बिटल क्या होता है 2pz और whatever, सो इट्स 2p, तो उसका ओवरलैपिंग होने की वजह से उसको हम एसपी ओवरलैप बोल रहे हैं. और लास्ट वन है सीसी जो पीपी ओवरलैप है. देखिए मैं यहां पे आपको ये जो वैलेंस बॉन्ड थियरी का बिल्कुल बेसिक मॉडल में आपको समझा रहा हूं. तो टेक्स्ट बुक ने भी क्या किया हुआ है कि एस और पी ऑर्बिटल्स के ही ओवरलैप दिखाए हैं, डी ऑर्बिटल्स के ओवरलैप या एफ ऑर्बिटल्स के ओवरलैप अभी हम यहां पे दिखा नहीं पा रहे हैं और आपको जरूरत भी अभी नहीं है. ठीक है, तो इसलिए कीपिंग द इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस सेम. अभी आप देखिए कई बच्चे को ये क्वेश्चंस हो रहा है कि सर जी ये जो एसएस ओवरलैपिंग हमने समझाया, आपने एसपी ओवरलैपिंग समझाया, पीपी ओवरलैपिंग समझाया, हम ऐसा कुछ ऐसा समझ सकते हैं कि दोनों न्यूक्लियस के बीच में डिस्टेंस सेम ही रहता है. जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूं, मैं आपको यहाँ ये जो पॉइंट्स है मैं इस तरह से आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश, जैसे यहाँ पे मैंने एसएस का ओवरलैपिंग किया हुआ है, ठीक है, यहाँ मैंने एसपी का ओवरलैपिंग किया है और यहाँ पे, लेकिन दोनों में न्यूक्लियस का जो डिस्टेंस है सपोज कि हम ऐसे समझे कि सेम ही है यहाँ पे, तो कौन सा ओवरलैपिंग है वो ज्यादा होगा, ज्यादा अच्छा होगा. तो उसने दिखाया है कि कीपिंग द इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस सेम द रिलेटिव स्ट्रेंथ ऑफ बॉन्ड रिजल्टिंग फ्रॉम थ्री काइंड्स ऑफ ओवरलैप, एसएस ओवरलैप, एसपी ओवरलैप एंड पीपी ओवरलैप. सो द ऑर्डर ऑफ द बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या बताया जाए, बॉन्ड स्ट्रेंथ का मतलब यह है कि दोनों न्यूक्लियस के बीच में जितने भी इलेक्ट्रॉन्स कॉन्सेंट्रेटेड हो पाएंगे तो वो अच्छा होगा. ठीक है, सो ऑन द बेसिस ऑफ द फैक्ट दैट द मोर द एरिया ऑफ ओवरलैप हायर विल बी द स्ट्रेंथ, तो उसकी स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी. ठीक है, सो सिंस द पी ऑर्बिटल हैज अ डिरेक्शनल प्रॉपर्टीज, ये जो पी है ना वो डिरेक्शनल प्रॉपर्टीज है. डिरेक्शनल प्रॉपर्टीज यानी आप सभी जगह पे जाएंगे तो इलेक्ट्रॉन्स आपको मिलेंगे नहीं, जैसे यहां पे
ये जो पूरा एरिया पी का है, ठीक है, लेकिन आपको अभी इस टाइम पे एट द गिवन टाइम यहाँ पे इलेक्ट्रॉन तो यहाँ पे नहीं है, तो ये डायरेक्शनल प्रॉपर्टीज है, और ये जो एस है ना वो डायरेक्शनल नहीं है, वो कहीं भी जगह पे आपको मिलने की प्रोबेबिलिटी आपको दिखाई दे रही है, तो उसको यहाँ पे जैसे यहाँ जो हम वेक्टर प्रॉपर्टी बोल रहे हैं, राइट, तो ये जो पी ऑर्बिटल है डी है, सो एक्सेप्ट एस सभी डायरेक्शनल प्रॉपर्टीज ही दिखा रही है, सो पीपी ओवरलैप प्रोवाइड्स मोर एरिया ऑफ ओवरलैप फॉर द सेम इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस, जो पी और पी के बीच में जो मैंने यहाँ पे दिखाया हुआ है, देखिए ये जो पी ऑर्बिटल्स है और दूसरा पी ऑर्बिटल्स है, दूसरा हेड ऑन कोलिजन यहाँ पे हो गया है, ठीक है, तो ये जो एरिया है यहाँ पे बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन की प्रोबेबिलिटी, ये जो दोनों न्यूक्लियस यहाँ पे भी, ये दोनों न्यूक्लियस का डिस्टेंस यहाँ पे दिखाया हुआ है, और ये एसपी ओवरलैपिंग का है और ये एसएस ओवरलैपिंग का है, इसका मतलब ये हो गया है कि आपका जो पीपी ओवरलैपिंग की होने की वजह से, राइट, सो बॉन्ड स्ट्रेंथ है वो ज्यादा है कंपेयर टू द एसपी और एसएस, ठीक है, ये आपकी बुक में समझाया नहीं है, तो मैं क्यों यहां पे समझा रहा हूं, क्योंकि जेडी ली ने समझाया है। दूसरा मेरा फोकस ये भी है कि आपकी जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये जो क्वेश्चन है वो पूछा गया है, तो वो जो टीचर्स है उसकी भी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जो भी टॉपिक हो तो उसको पूरी तरह से आपको जैसे जैसे हम बोल रहे हैं ना कि अच्छी तरह से आपको समझ में आ जाए, आप समझ भी सके, इसलिए ही मैंने ये जो टॉपिक है वो यहाँ पे मैंने दिखाया हुआ है। फाइन, अभी ये तो मैंने अभी सिग्मा बॉन्ड का मैंने अभी क्या बताया था, मैंने अभी बोला था ना कि जैसे मेरे पास ये है, देखिए यहाँ पे दोनों आ रहे हैं, दोनों मोलिक्यूल्स आ रहे हैं एटम्स के, राइट, इसकी ऑर्बिटल्स एक दूसरे के पे ओवरलैप हो रही है, देखिए ये ओवरलैप हो रही है, देखिए अब ये पूरी तरह से ओवरलैप हो रही है, लेकिन ये मेरा जो थंब देखिए वो है ना वो एक्सिस पे नहीं है, देखिए मैं इस तरह से भी बता सकता हूँ वो एक्सिस पे नहीं है, तो मुझे देखिए ये ऊपर है आपके सामने आ रहे हैं, तो वो भी इस तरह से यहाँ पे भी ओवरलैपिंग कर सकते हैं ना, देखो यहाँ तो ओवरलैप हो ही रहा है, ये मेरा एक्सिस है, लेकिन ये जो है ना एक्सिस के ऑन एक्सिस है, यानी अबाव एक्सिस के ऊपर उसका ओवरलैपिंग हो सकता है, तो ये जो हम ओवरलैपिंग हम दिखाना चाहते हैं तो उसको साइड वे ओवरलैप बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, हेड ऑन ओवरलैप से कौन सा बॉन्ड बनेगा, सिग्मा, साइड से कौन सा बॉन्ड बनेगा, पाई, तीसरा भी एक ओवरलैपिंग है आपको मैं बाद में दिखाऊंगा, उसको यहाँ पे क्या बोला है, साइड वे ओवरलैपिंग है, ठीक है, वो क्रॉस ओवरलैपिंग भी हो सकता है, जैसे हम दोनों कार है ना एक रास्ते से सेम आ के उसका जबरदस्त एक्सीडेंट हो गया, पूरी कार का इंजन और ये दूसरी कार का इंजन यहाँ पे ओवरलैप हो गया है, तो हम उसको हेड ऑन एक्सीडेंट बोलेंगे, यानी वो सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन कर रहा है, यहाँ पे हम वीबी जो वैलेंस बॉन्ड थियरी की वजह से इस तरह से बोल रहे हैं। दूसरा क्या होता था कि ये जो दोनों कार थी, राइट, उसका जो ओवर, लेकिन ये एक्सिस पे नहीं थी, ठीक है, तो उसने जो साइड वे किया, लेकिन ऐसा भी हो सकता है ये दोनों कार इस तरह से भी आके, लेकिन ये जो देखिए आप देखिए ये जो अच्छा ओवरलैपिंग है ना ये इतना अच्छा नहीं है, ये जो क्रॉस ओवरलैपिंग है, लेकिन क्रॉस ओवरलैपिंग भी हो सकता है, वो एक तीसरा बॉन्ड होता है, उसको हम बनाना बॉन्डिंग भी कहते हैं, लेकिन अभी हम इसके बारे में बात नहीं करेंगे, अभी हम यहाँ पे पाई बॉन्ड की बात करना चाहते हैं। सिग्मा बॉन्ड है वो बहुत बढ़िया है, इसमें भी पीपी ऑर्बिटल्स वाले की बॉन्ड लेंथ बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा है कंपेयर टू द एसपी, और एसपी की अच्छी है कंपेयर टू एसएस। ओके, इतना तो आपको समझ में आ गया, अब मैं आपको पाई बॉन्ड की बात में समझा रहा हूं। यहाँ पे पाई बॉन्ड में क्या हुआ है, इट इज फॉर्म्ड बाय अ साइड वे ओवरलैपिंग ऑफ ऑर्बिटल, तो साइड वे होने की वजह से क्या हो रहा है अब देखिए, इट इज मियरली शॉर्टन्स द बॉन्ड लेंथ एंड इन अ पाई कोवेलेंट बॉन्ड द रीजन ऑफ ओवरलैप ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल्स लाइज पैरेलल टू द लाइन जॉइनिंग टू द टू न्यूक्लियर कमिंग टूगेदर, सो बोथ अबव एंड बिलो द एक्सिस। तो यहाँ पे देखिए ये मैंने एक पी ऑर्बिटल्स दिखाया हुआ है, ये भी एक पी ऑर्बिटल्स, एक्सिस ये है देखिए डॉटेड है ना वो एक्सिस है, यहाँ पे ओवरलैपिंग नहीं हुआ है, ऊपर ओवरलैपिंग हुआ है, यानी साइड वे में ओवरलैपिंग हो रहा है, जैसे ये ओवरलैपिंग यहाँ पे मैंने दिखाया हुआ है, देखिए ये ओवरलैपिंग है, तो आप देखिए ये दोनों के बीच में यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं है, लेकिन ज्यादा यहाँ पे और यहाँ पे हमें दिखाई दे रही है, या इसको हम इसको पलट के देखें तो इस तरह से भी हो सकता है, ठीक है, तो हमने अभी यहां पे जो दिखाया हुआ है आप देखिए यहां पे मैं क्या बता रहा हूं, सो इट इज फॉर्म्ड बाय द साइडवे ओवरलैपिंग में पी पाई बॉन्ड है, ये पाई बॉन्ड फॉर्मेशन कर रहे हैं, लेकिन पाई बॉन्ड है ना थोड़ा वीक होते हैं, क्यों,
क्योंकि इसका न्यूक्लियस तो यहाँ पे, उसका न्यूक्लियस कहाँ है, और वो डिस्टेंस पे थोड़े खड़े हुए हैं, यहाँ दोनों न्यूक्लियस के बीच में नहीं बना हुआ है, ऊपर नीचे बना हुआ है, तो थोड़ा डिस्टेंस बढ़ने की वजह से तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज का जो इसके ऊपर अट्रैक्शन होना चाहिए, उसका जो कमांड होना चाहिए, वो थोड़ा कम होने की वजह से ये बॉन्ड थोड़े वीक होते हैं कंपेयर टू द सिग्मा। ठीक है, आपको समझ में आ गया? बिल्कुल समझ में आ गया। अभी मैं आपको एक यहां पे एक बार और भी बना जाता हूं। शेप ऑफ जो मॉलिक्यूल्स की हम बात कर रहे हैं, बार बार शेप ऑफ मॉलिक्यूल्स, शेप ऑफ मॉलिक्यूल्स, तो शेप ऑफ मॉलिक्यूल्स में हम ऐसा देखेंगे वो सिग्मा बॉन्ड के ऊपर ही है। पाई बॉन्ड है ना, वो शेप के लिए वो दिक्कत पैदा नहीं कर रहा है। ठीक है, अगर कोई भी शेप है तो विच इज ड्यू टू सिग्मा, तो सिग्मा की वजह से शेप बन रहा है, पाई की वजह से शेप नहीं बन रहा है, ये आप देख लीजिए। ओके, अभी मैंने यहां पे एक और यहां पे दिखाया, देखिए ये जो है ना पी ऑर्बिटल्स है और ये डी ऑर्बिटल्स है। देखिए, दिस इज डबल डम्बेल शेप जो आपने स्ट्रक्चर ऑफ एटम में पढ़ा हुआ था। तो ये जो बॉन्ड फॉर्मेशन होगा वो पी पाई डी पाई या डी पाई पी पाई कोई भी आप बोल सकते हैं, तो इसका ओवरलैपिंग है। लेकिन ये देखिए, ये एक्सिस पे नहीं है, देखिए यहां पे ये पूरा एक्सिस पे है। तो एक्सिस में तो क्या हो रहा है, सिर्फ सिग्मा बॉन्ड ही हो रहा है, जैसे मैंने हमने ऊपर आपको समझाया, ये सिग्मा, ये एक्सिस है, देखिए ये बॉन्ड एक्सिस है, राइट। कहीं बच्चे को जो बॉन्ड एक्सिस का कॉन्सेप्ट है ना वो पता नहीं चल रहा है कि सर जी मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सी एक्सिस बॉन्ड एक्सिस में हम दिखाएंगे। या देखिए, मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूं, जैसे मैंने यहाँ पे एक डॉटेड लाइन बनाई हुई है, जैसे डॉटेड लाइन भी ये क्या होता है, वर्चुअली होती है। मैं यहाँ पे एक आपको पी ऑर्बिटल्स का ओवरलैपिंग दिखाना चाहता हूं, ये पीपी ऑर्बिटल्स, राइट। अभी आप दोनों को एक तरह से यहां से आएंगे तो ये एक्सिस पे बॉन्ड बन रहा है, यहां पे बॉन्ड बन रहा है, जैसे मैंने यहां पे आपको ओवरलैपिंग का जो मैं कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं, तो यहां पे बॉन्ड हो गया। तो ये जो बॉन्ड है वो दोनों न्यूक्लियस के, आप क्या करेंगे, एक देखिए इसका एक ट्रिक है, दोनों न्यूक्लियस में से आप एक लाइन को इमेजिन कीजिए, तो आपका ओवरलैपिंग वो ऑन लाइन पे आ गया, यस, तो वो सिग्मा है। ठीक है, अगर मैंने यहां पे जो मैंने साइड वे ओवरलैपिंग समझाया था, तो साइड वे ओवरलैपिंग में क्या था, आप देखिए, ठीक है, ये जैसे दोनों एक के साथ जुड़ गए, तो जुड़ने की वजह से इसका जो साइड वे ओवरलैपिंग है ना वो मुझे कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। देखिए यहां पे ओवरलैपिंग, लेकिन हमने जो दोनों न्यूक्लियस के बीच में से जो लाइन दूरी थी उसके ऊपर नहीं, उसके एबाव है, तो यानी ये पाई फॉर्मेशन है, और दूर होने की वजह से उसका अट्रैक्शन कम हो रहा है, सो पाई इज अ वीकर इन नेचर कंपेयर टू द सिग्मा। ठीक है, फाइन, आपको समझ में आ गया। ये जो पॉइंट्स मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। अब देखिए, अभी जो अपनी बुक में यहाँ पे द रिलेटिव स्ट्रेंथ ऑफ द पी बॉन्ड्स इंक्रीज व्हेन द इंटर मोलिकुलर डिस्टेंस इज इंक्रीज, जैसे जैसे दोनों के बीच में डिस्टेंस बढ़ता जाएगा, जैसे पी पाई बॉन्ड है, फिर मैंने पी पाई डी पाई बताए हैं, देखिए यहां पे टू पी पाई, यानी दोनों के मेन क्वांटम नंबर, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर दो है, उसके एजीमुथल क्वांटम नंबर सेम है, पी और पी है, तो उसका जो स्ट्रेंथ है उससे टू पी थ्री डी का जो, देखिए आप, इसका बेस्ट है उसका स्ट्रेंथ, क्योंकि वो नजदीक में है, राइट। यहां पे थोड़ा दूर हो गया क्योंकि ये जो इसका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर थ्री है और उसका क्या है, टू है, लेकिन डी है ना तो उसमें प्रोबेबिलिटी ज्यादा हो सकती है। फिर टू पी पाई थ्री पी पाई मैंने दिखाया है, तो देखिए ये थ्री डी का और पी पाई, ठीक है, तो ये थ्री डी है और ये थ्री पी है, फिर मैं थ्री पी और थ्री पी पाई है, तो आपको ये समझ में आ गया, ये पी पाई डी पाई, पी पाई पी पाई, लेकिन ये टू पी पाई है, ये थ्री पी पाई है, इनके बीच में टू पी पाई थ्री डी पाई और टू पी पाई थ्री पी पाई आ रहा है। सो द रिलेटिव स्ट्रेंथ ऑफ द पी पाई बॉन्ड्स इंक्रीज व्हेन द इंटर मोलेक्युलर डिस्टेंस, यहां पे डिस्टेंस की बात हो रही है, डिस्टेंस इंक्रीज होगा, देखिए आप यहां पे इंटर मोलेक्युलर का डिस्टेंस इंक्रीज होगा, राइट, तो पी बॉन्ड्स का जो रिलेटिव स्ट्रेंथ है वो इंक्रीज हो रहा है, इस तरह से हमने यहां पे समझाया हुआ है। ओके, आपको बिल्कुल समझ में आ गया यह, ओके फाइन। अभी जो मैंने स्ट्रेंथ ऑफ यहां पे सिग्मा और पाई बॉन्ड्स की भी हम बात समझाना चाहते हैं, द स्ट्रेंथ ऑफ द बॉन्ड्स डिपेंड्स ऑन द एक्सटेंट ऑफ ओवरलैप बिटवीन द ऑर्बिटल्स participating in the bond formation, ठीक है, in case of sigma bond s or p orbitals the overlap is cylindrical above the bond axis, वो cylindrical होता है, मैं अभी आपको दिखाऊंगा cylindrical किस तरह से हो रहा है। ठीक है, देखिए मैं आपको cylindrical होने का एक और यहां पे examples देना चाहता हूं, जैसे ये दोनों molecules है, देखिए,
तो उसने यहां पे क्या किया, ओवरलैपिंग चला जा रहा है। देखिए देखिए, मैंने यहां पे ओवरलैपिंग कर लिया है, ठीक है, वो एक्सिस पे ओवरलैपिंग हुआ है, यस, ये एक्सिस पे ओवरलैपिंग हो रहा है, मैंने इस तरह से आपको दिखाया हुआ है। तो इसका न्यूक्लियस यहां पे, उसका न्यूक्लियस यहां पे, लेकिन ये उस न्यूक्लियस के आसपास जो यहां पे पाई क्लाउड है, मींस के इसका क्लाउड है, यहां पे भी क्लाउड है। देखिए ये क्लाउड आप देखेंगे, जैसे मैं यहां पे घुमा रहा हूं तो आपको सिलिंड्रिकली ये शेप निकल के आएगा, सो दे आर सिलिंड्रिकल इन नेचर। ओके, तो ये जो सिलिंड्रिकल का जो पॉइंट है हम यहां पे देख सकते हैं, वेयर इन केस ऑफ पाई बॉन्ड्स द पी ऑर्बिटल्स ओवरलैप अबाउ एंड बिलो द बॉन्ड एक्सिस, लेकिन वो ऑन नहीं होता है, वो अबाउ या बिलो होता है। सो द साइडवे ओवरलैपिंग इज वीकर देन द अबाउट द एक्सिस, सो द पाई बॉन्ड दस वीकर देन द सिग्मा बॉन्ड, एंड ऑल्सो पाई बॉन्ड इज ऑलवेज फॉर्म्ड इन एडिशन टू द एस बॉन्ड इन मॉलिक्यूल्स, सो पर्टिकुलरली दोस कंटेनिंग मल्टीपल बॉन्ड्स। तो पाई बॉन्ड के पहले तो सिग्मा बॉन्ड बन नहीं जाता है, यानी पाई बॉन्ड है उसका मतलब क्या है कि आगे कुछ सिग्मा बॉन्ड बना हुआ है, यानी वो मल्टीपल बॉन्ड के बारे में बात कर रहा है। यहां तक आपको आई थिंक सो समझ में आ गया होगा, राइट, क्लियर। जैसे मेरे पास डबल बॉन्ड है, तो डबल बॉन्ड का मतलब क्या होता है, एक सिग्मा है और दूसरा पाई है, पहले सिग्मा बना है बाद में पाई बना है, पहले हेड ऑन कोलिजन हुआ फिर बाद में क्या हो रहा है उसका, अभी भी है उसके पास तो साइड भी ओवरलैपिंग हो रहा है। जैसे मेरे पास ट्रिपल बॉन्ड है, सी ट्रिपल बॉन्ड सी है, तो यानी एक सिग्मा है और दो पाई है, ठीक है, पाई तो सिग्मा तो एक ही बनेगा, दोनों दो एटम के बीच में एक ही सिग्मा बन सकता है, लेकिन पाई है वो ज्यादा हो सकता है, क्लियर। अभी मेरा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो हमने यहां पे हमारी टेक्स्ट बुक में भी समझाया था, 4.5.2 पे हमने समझाया है कि डायरेक्शनल प्रॉपर्टीज ऑफ बॉन्ड, ये जो बॉन्ड है ना उसकी जो प्रॉपर्टीज है वो डायरेक्शनल किस तरह से हो रही है उसके बारे में यहां पे हमने बात समझाई है। सो अकॉर्डिंग टू वैलेंस बॉन्ड, देखिए यहां पे स्ट्रेंथ की बात हो गई, अकॉर्डिंग टू वैलेंस बॉन्ड थियरी बॉन्ड फॉर्मेशन टेक प्लेस ड्यू टू द ओवरलैप ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल्स, वीबी बता रहा है, दिखा रहा है, ठीक है। सो द थियरी ऑल्सो एक्सप्लेन्स द डायरेक्शनल प्रॉपर्टीज ऑफ द बॉन्ड, डायरेक्शनल क्यों हो रही है इसके बारे में भी हम देखेंगे, इन टर्म्स ऑफ ओवरलैपिंग एंड हाइब्रिडाइजेशन, ये जो बहुत बढ़िया टॉपिक है वो हम नेक्स्ट सेशंस में पढ़ेंगे, हाइब्रिडाइजेशन, एंड हेंस अकाउंट फॉर द ज्योमेट्री ऑफ रिजल्टिंग मॉलिक्यूल्स, बिकॉज द स्ट्रेंथ ऑफ द बॉन्ड डिपेंड्स अपॉन द एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग, जो एस ऑर्बिटल्स का और एस ऑर्बिटल का, यानी एस और पी का या और पी और पी का कितना ओवरलैपिंग हो रहा है, वो मैक्सिमम ओवरलैपिंग किस तरह से हो रहा है, तो उसके बारे में हमें देखना पड़ेगा। कंसिडर द फॉर्मेशन ऑफ मॉलिक्यूल, जैसे हमने यहाँ पे H2S का एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे डाला हुआ है, देखिए ये H2S है, ठीक है, तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे सिंगल बॉन्ड है ना, सिंगल बॉन्ड यानी सिग्मा बॉन्ड ही हो गया, सिंगल है ना वो सिग्मा ही होते हैं, राइट, ओके। सो कंसिडर द फॉर्मेशन ऑफ दिस H2S, एक्सपेरिमेंट यहाँ पे क्या दिखा रहा है कि दोनों के जो बॉन्ड है तो 180 होना चाहिए, ये जो है वो 180 होना चाहिए ना, बिकॉज यहाँ पे दो बॉन्ड ही है, लेकिन वो समझ रहा है कि ये नॉन लीनियर मॉलिक्यूल है और बॉन्ड एंगल 92 होने की वजह क्या है, तो वजह ये है कि लुईस सिंबल में हम देखेंगे तो उसके पास लॉन्ग पेयर है, तो लॉन्ग पेयर क्या कर रहे हैं, सो अप्लाइंग दिस वैलेंस बॉन्ड थियरी ईच बॉन्ड रिक्वायर्स द ओवरलैप ऑफ टू हाफ फिल ऑर्बिटल्स, वन एंड ऑन एंड एच एंड ऑन अनदर ऑन एस, so therefore forming two HS bond in H2S will require two half fill orbitals on sulfur to form a bonds to separate hydrogen, वो तो मैंने समझा दिया कि भाई जैसे इसके पास दो है तो यहाँ पे हो गया है तो वो लीनियर होना चाहिए, लेकिन ये जो lone pair के बीच में हमने पढ़ा है कि जो VSEPR प्रिंसिपल है, वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन पेयर रिपल्सन, वो अभी अपनी जो है वो अपनी इफेक्ट यहां से शुरू कर रहा है, ठीक है। देखिए यहां पे क्या था, सल्फर है, सल्फर का ये 3s ऑर्बिटल है, ये 3p है और हाइड्रोजन का 1s है, सो सल्फर के पास कितने ऑर्बिटल्स है, p के 3 है, उसमें से 3p के दो ऑर्बिटल्स ऐसे हैं जिसके पास एक ही सिंगल इलेक्ट्रॉन है, सो ये दोनों सिंगल के घर में ये हाइड्रोजन चला जाएगा, जो ईच ऑफ दिस कैन ओवरलैप विद द 1s ऑर्बिटल्स ऑफ हाइड्रोजन एटम, सो अभी मुझे इस तरह से दिखाई दे रहा है, देखिए यहाँ पे कलर में भी थोड़ा आपको चेंज है, ये ग्रीन कलर का हाइड्रोजन है और ब्लैक कलर का सल्फर का है, तो वो मैंने यहां पे दिखाया हुआ है। सो नाउ व्हेन द 1s ऑर्बिटल ऑफ हाइड्रोजन एटम ओवरलैप विद अ पी, एस और पी का ओवरलैपिंग है, यहां पे भी एस और पी का ओवरलैपिंग है, सो द बेस्ट ओवरलैप अकर्स व्हेन द हाइड्रोजन एटम्स लाइज अलोंग द एक्सिस ऑफ द पी ऑर्बिटल, बिकॉज पी ऑर्बिटल्स आर ओरिएंटेड एट 90 टू ईच अदर,
So hydrogen sulfur bonds are expected to be at this angle too. Therefore, predicted bond angle is 90, but this is very close to the actual bond angle of 92 found by experiment. Thus, the valence bond theory requirement for maximum overlap quite nicely explain the geometry of the hydrogen sulfide molecules. ठीक है? आपको समझ में आ गया? क्योंकि ये जो दोनों orbitals हैं, वो दोनों orbitals में क्या हुआ है? कि वो 90-90 के, क्योंकि 3px, 3py और 3pz एक दूसरे के 90 के angle में होती है. यहाँ पे overlapping हुआ है, यानी कि दोनों, जैसे ये मैंने यहाँ पे आपको एक orbitals दिखाया हुआ है. देखिए, ये suppose कि ये orbitals है ना, मेरा py का orbitals है. आप बराबर समझिए, ठीक है? अभी ये मैं दिखा रहा हूँ वो PZ है, तो एक दूसरे के 90 एंगल्स में है. यहाँ से हाइड्रोजन का 1s आएगा, इस तरह से यहाँ दूसरा हाइड्रोजन का 1s आ सकता है. बराबर आ गया है? देखिए आप, तो अभी जो ओवरलैपिंग की वजह से ये बॉन्ड एंगल मुझे कितना होना चाहिए, 90 है, लेकिन प्रैक्टिकली 92 है, तो वो वेरी नियर अबाउट है. सो इट मीन्स दैट योर वैलेंस बॉन्ड थियरी मस्ट राइट. सो मैक्सिमम ओवरलैपिंग जो हो रहा है उसको अच्छी तरह से समझा रहा है, और ज्योमेट्री भी इसकी तरह से अच्छी तरह से समझा रहा है. अभी ये तो मैंने वैलेंस बॉन्ड थ्योरी की बात की. अभी हम नेक्स्ट लेक्चर में जैसे हम चले जाएंगे, तो अभी हम थोड़ा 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 उसका अलग अलग एटॉमिक ऑर्बिटल्स की भी हम बात यहाँ पे बताएंगे कि ओवरलैपिंग ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल्स किस तरह से हो रहा है. बाद में हम उसका भी हाइब्रिडाइजेशन भी हम देखेंगे. ठीक है, हाइब्रिडाइजेशन बहुत अच्छा पॉइंट है जो यहाँ पे हमारी टेक्स्ट बुक में उसने अलग अलग हाइब्रिड. बाद में हम चले जाएंगे कहां पे, मोलेक्युलर ऑर्बिटल थियरी में. ठीक है, तो ये हमारा नेक्स्ट सेशंस का मिशन होगा. थैंक यू वेरी मच. अगर कोई भी आपको यहाँ पे कोई क्वेश्चंस हो रहा है, कोई क्वेरी हो रही है, तो आप मुझे डेफिनेटली बताइए, ताकि मैं आपकी क्वेरी अच्छी तरह से सॉल्व कर सकूं. थैंक यू.